हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 10T के बारे में। और आज हम बात करेंगे इसके साउंड प्रॉब्लम के बारे में कि अगर आप लोगों को साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती तो कैसे आप लोग इन प्रॉब्लम्स को फिक्स करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, तो देखिए साउंड की दिक्कत आ रही है आप लोगों को। सबसे पहले क्या करें, आप लोग दो कंडीशन से प्रॉब्लम आ सकती है। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, एक हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। ओके, तो हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए तो आप लोग को फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ सकता है। एंड रही बात सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम होगी तो सबसे पहले क्या करें, आप लोग फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करिए एंड स्विच ऑन करिए, हो सकता है प्रॉब्लम फिक्स हो जाए। अगर फिर भी बात नहीं बनती है तो आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करें, अबाउट फ़ोन पे क्लिक करें, फ़ोन को अपडेट करें। अपडेट अवेलेबल होगा, अपडेट करेंगे, डेफिनेटली प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। एंड अगर कुछ सेटिंग्स में गलत एक्टिविटी हुई होगी तो फ़ोन की सेटिंग्स को लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो पे जाइए, इसके स्टोरेज पे क्लिक करें, इसका डाटा आप लोगों को क्लियर यहाँ पे कर लेना है। डाटा क्लियर करने में क्या होगा, अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगी और आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ओके, सो इस टाइप से आप लोग अपने फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते, ठीक है ना। एंड कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को प्रॉब्लम फिक्स हुई कि नहीं हुई। एंड अगर नहीं हुई होगी तो मेरे हिसाब से स्पीकर ही ख़राब हो गया होगा, उसके लिए तो भाई हार्डवेयर की प्रॉब्लम के लिए तो आप लोग पता है क्या करना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।